हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे पास आज एक लेनोवो आइडियापैड 300 एक लैपटॉप आया हुआ है जिसमें न्यू कीबोर्ड लगाया हुआ है, फिर भी कीबोर्ड का कुछ कीज काम नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं, हमारा कीबोर्ड कुछ बटन जो है वो काम कर रहे हैं, ठीक है, बट कुछ बटन जो है काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कुछ बटन जो है ये काम नहीं कर रहा है, ठीक है। अभी हम इसका ड्राइवर चेक करते हैं इंस्टॉल है या नहीं, ठीक है। दिस पीसी मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजर में जाएंगे, कीबोर्ड में जाएंगे, इसके ड्राइवर को एक बार अपडेट करेंगे। इसका ड्राइवर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। फिर एक बार चेक करते हैं। देखिए फिर भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो एक बार हम इस लैपटॉप के कीबोर्ड को खोलकर फिर से इस कीबोर्ड को लगाकर देखते हैं। हो सकता है पिन वगैरह कभी कभी लूज हो जाता है, इस वजह से भी काम। पहले इस लैपटॉप को प्रॉपर शट डाउन करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं लैपटॉप शट डाउन हो गया। ये लैपटॉप के ये कीबोर्ड के ये 3 की है, स्क्रू है। ये तीनों स्क्रू को पहले खोलेंगे। अच्छी तरह से इसे हम खोल लेंगे। देख सकते हैं हमने ये 3 स्क्रू खोल दिए, 1 2 3। ये कीबोर्ड के ही स्क्रू है जो अंदर से कीबोर्ड को पकड़े हुए रहते हैं, ठीक है। फिर रास्ते से हम कीबोर्ड को उठाएंगे किसी एक हल्के पिन के थ्रू। इसको ध्यान से उठाइएगा, बहुत से में ये ध्यान नहीं देने से ये टूट जाते हैं। दोस्तों इसे किसी भी पतले चीज़ से क्या करेंगे, कीबोर्ड को पहले अच्छी तरह से इसके लॉक को खोल लेंगे, ठीक है। इसको ध्यान से उठाएंगे क्योंकि इसके नीचे एक ये आप देख सकते हैं आप ये देख सकते हैं ये न्यू कीबोर्ड है। इसका डेट 17/8/24 को 17 तारीख को ही लगाया गया है, इसी 17 तारीख को। ये मुश्किल से 15 दिन भी नहीं हुआ है इस कीबोर्ड का, ठीक है। ये काम नहीं कर रहा है, तो हम एक बार इसको पिन को चेक करेंगे। इसका पिन ठीक है, और इसके पिन को चेक करेंगे। इसके पिन में भी कोई फॉल्ट नहीं है, पिन दोनों का ठीक है। कभी कभी मॉइस्चराइजर जम जाने की वजह से भी, या कभी कभी धूल वगैरह या कुछ भी जम जाने की वजह से भी हमारा कीबोर्ड काम नहीं करता है। हालांकि कीबोर्ड ख़राब भी हो सकता है, ठीक है, फिर भी कुछ धूल वगैरह डस्ट वगैरह जमने की वजह से काम नहीं करता है। तो एक बार हम इसे हल्का ब्रश से इसको हल्का साफ कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों इसे ब्रश से हल्के हाथों से साफ कर देंगे। ध्यान रखिएगा ये जो पिन है ये बहुत नाजुक होते हैं, ये टूटने की संभावना होती है, ठीक है। इसे हल्के हाथों से साफ कर दीजिएगा। और ये ठीक है, ठीक है। फिर इसे हम कीबोर्ड को सेट करते हैं। इसको अच्छी तरह से
सेट कर देंगे। देख सकते हैं ये सेट हो गया, लॉक कर दिए। लैपटॉप को ऑन करते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, लैपटॉप हमारा चालू हो गया। हम नोटपैड को ओपन करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा कीबोर्ड का बटन काम कर रहा है कि नहीं। चलिए देखते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हमारा सारा बटन काम करने लगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बटन काम नहीं कर रहा था, ये सारा का सारा बटन, ये देख सकते हैं दोस्तों, लाइन से ये सारा बटन काम कर रहा है। ठीक है, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये नंबर भी काम करने लगा। ये सारा बटन काम कर रहा है। जैसे कि आपने देखा, ज़रूरी नहीं है कि कीबोर्ड ही ख़राब हो जाए। कभी कभी डस्ट जमने की वजह से भी ये कीबोर्ड कभी कभी काम नहीं करता है। तो ये बहुत ही आसान तरीका था। आप अपने घर में भी खुद से आप अपना कीबोर्ड ठीक कर सकते हैं। थैंक यू।